welcome to my channel. Superman, Superman, Superman. ये सब बाण मोर सान भाई पे ओ सॉरी आई मिस्टेक भूली गली चैनल को वेलकम करने कारण सान भाई जी करदे अलरेडी वेलकम। तो ये सब बाण ताप अणाई यहाँ हूँ लंका बाण इट्स ओनली कॉस्ट 78 or something rupees एंड से ताल फटका देखुव आ सब प्रकार इच एंड एव्री प्रकार माने झरझरी धपधपी हुई एंड कैंडल ऑल्सो इटा फ्लावर पॉट्स जानी जो हुई जो कहुए आमर एंड इच एंड एव्री टाइप रो क्रैकर्स सब डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल सब प्रकार दुई दुईटा पैकेट लेखा अणाई it's only cost 1500 rupees and बहुत बढ़िया है मैडम इच एंड एव्री क्रैकर्स बहुत बढ़िया है एंड बढ़िया भी हम टेस्टिंग भी कर सारूँ इच एंड एव्रीथिंग बढ़िया चली मुझे वीडियो देखूँ प्राइस गुड़ा तुम देखिपुर सब गोटे प्राइस यहाँ गोटे बहुत बढ़िया 142 रुपीज ओनली ये चार्टा पैकेट को बहुत बढ़िया ये अच्छी बट ये प्राइस लिखा 72 ईच पैकेट बट मतलब कस्ट पड़ा एक सामान आनी कम पैसा पड़ा यहाँ भी से बड़ा 67 समथिंग लिखाई पर पैकेट बट वो चार्टा एक सामान आने 170 160 रहीगला के लिखाई हाँ 87 समथिंग लिखाई बट 67 लिखाई बट कम पैसा पड़ी यहाँ भी से हुईटा पप सब गुड़ा तो झरझरी हो एबे सब बाण को खरारे सुका हो छात उपर सो दैट कि इवनिंग रे बहुत भल से सब फुटब भाई मोर सब सुखा आनिक सब छात उपर पूरा केते सीरीयस बाण फुटाफुटी करने सीरीयस कभी रात से शोनी बाण फुटे बोली तो ये सका फुटे पूरा केते सीरीयस सहित देख सुखा हो भल फुटे बोली बाण गुड़ा पिला मुझे तो छोट थी पिला माने बाण कथा कहले अलग प्रकार गोटे मन भर पलि आसे सो सी भी से सेम थिंग सब बाण गुड़ा साइज कर सुखा कि रात भल फुटब सो थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो यदि मोर वीडियो भल लगुव तो निश्चिंत शेयर लाइक एंड सब्सक्राइब कर मुझे बहुत भल भल वीडियो आनदेवी थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माय वीडियो हैव ए नाइस डे विश यू ऑल ए हैप्पी एंड सेफ दिवाली बाय बाय सी यू सून Out there.